अस्सलाम वालेकुम। तो ये है पीएम लैपटॉप 2025। वाइज ये बहुत एक अच्छा लैपटॉप है, बट इसमें मेन इशू इसकी मेमोरी है। इसमें 8 GB DDR4 रैम है, जो कि 2025 के हिसाब से इनफ नहीं है। तो हमारे पास 8 GB की रैम है। तो आज की इस वीडियो में हम इस रैम को अपग्रेड करेंगे 16 GB रैम। आप देख सकते हैं ये सैमसंग की रैम है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ है। तो इस लैपटॉप में जब भी आप रैम अपग्रेड करें तो आप कोशिश कीजिएगा कि आप 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ही लें, वरना जो इसमें एक रैम लगी हुई है वो 3200 की होगी, और अगर आप और कोई रैम लगाएंगे तो वो परफॉर्मेंस आपकी ड्रॉप कर जाएगी। अगर आप एक इसमें 2600 की लगा लेंगे और एक इसमें 3200 की है, तो दोनों रैम जो है 2600 पे वर्क करेंगे। तो इसे ओपन करने के लिए आपको चाहिए एक इस तरह से प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर और एक ऐसे शार्प ब्लेड, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम अब इसके स्क्रूज खोलते हैं। इसलिए हम इस तरह से शॉर्ट ब्लेड लेंगे, इस तरह से मूव करके देख सकते हैं। ये आप इसको जांच करने, क्योंकि अगर साइड पे बोर्ड है ताकि कोई भी पार्ट लैपटॉप का डैमेज ना हो। तो इसको एक से करना है, थोड़ा रहेगा। तो हम इसको ओपन करेंगे। और फाइनली ठीक है, एक 8 GB की रैम लगी हुई है। अगर हम इसको देखें तो ये है कोई चाइनीज़ ब्रांड है और ये है 3200 मेगाहर्ट्ज़। इस साइड से एग्जॉस्ट है और नीचे वाली साइड से हवा को सक कर रहा है। ओके, तो ये हमारी इसमें बैटरी है, जो कि रिप्लेस करना इतना कोई इशू नहीं है, बट ये हमें मिलेगी नहीं। और उसके साथ यहाँ पे एक थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग हुई है इसमें, क्योंकि अगर आप देखें तो इस साइड पे जो आपको USB पोर्ट मिलता है ना, वो है USB 3.0, ठीक है। USB 3.0, उसके साथ HDMI का पोर्ट और उसके साथ टाइप C का पोर्ट। बट ये वाला जो सब बोर्ड है ये अलग से इस फ्लेक्स केबल के थ्रू कनेक्ट हुआ हुआ है। तो ये बेसिकली USB 2.0 का पोर्ट है, जो कि काइंड ऑफ ड्रॉबैक है। 13 जेन के इक्वल ये लैपटॉप आ रहा है। तो उसके साथ अगर हम देखें तो मदरबोर्ड इसका बहुत कॉम्पैक्ट है। ये कस्टम डिज़ाइन लैपटॉप है PM के लिए। तो इसमें अगर कुछ कॉस्ट कटिंग वगैरह की गई है, बट ओवरऑल लैपटॉप बहुत अच्छा है परफॉर्मेंस वगैरह डे टू डे यूजेज में। और अगर आप इसमें डुअल चैनल रैम कर लेते हैं तो उससे भी आपकी इसको परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी। इस ब्रांड की इसमें SSD लगी हुई है, ओके। तो ऐसे हाँ, एक और चीज़ है इसमें बेसिकली ना, वाईफाई का जो वेरिएंट है आप देख सकते हैं, ये रिमूवेबल नहीं है। बहुत से लैपटॉप में हम इसको रिमूव कर सकते हैं, लेकिन ये ऑन बोर्ड है और ये वाईफाई 6 को भी सपोर्ट करता है। बहुत अच्छा लैपटॉप है, वर्किंग में ठीक है। और अगर आपको भी रैम अपग्रेड करनी हो तो आप रैम परचेज़ करें और आप उसको अपग्रेड कर लें। हम ये करेंगे कि ये तो हमारी पहले जो रैम लगी हुई थी, इसको हम लगाते हैं। ठीक है, ये हमारी जो न्यू रैम है। ओके, देखते हैं क्या करते हैं। ओके, तो अब हम मोमेंट ऑफ ट्रुथ लेंगे। इसको टच पैड में चल रहा है। ये 16 GB हमारी टोटल रैम हो गई है। तो अपडेट सक्सेसफुल। टच पैड को नहीं, बायोस पर टच पैड वैसे ही वर्क करता है, मैं क्या कह रहा हूँ। ओके, तो इसको शट डाउन करते हैं। ठीक है, ये रैम चेंज करते हुए मुझे ना बैटरी का कनेक्टर उतारना चाहिए था, लेकिन ये अब इतना इधर हिडन है कि क्या ही बंदा इसको उतारेगा। इसके साथ वायर्स भी जा रही हैं, तो खैर होपफुली इससे कोई इशू नहीं होगा। इसको उस साइड से ऐसे करके एंटर करेंगे। पहले ये हमने एक जगह पर रख लिया, इसको आराम से प्रेस करेंगे। कोई इसमें रॉकेट साइंस ऐसे है नहीं। प्रेस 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 ओपन करेंगे, सही टाइम से बैठ गया। तो ये फुल बैठ गया। अब सिंपल स्क्रूज़ की लेंथ ज़्यादा होगी। अब इन सब स्क्रूज़ को उनकी जगह पर रखते हैं और मैं रख लूँ, फिर आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। ओके, तो इन स्क्रूज़ को हम करेंगे टाइट।
रैम अपग्रेड सक्सेसफुल। अब हम इसको देखते हैं कि परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क मिलता है। खैर ऐसे फ़ौरन से तो नहीं परफॉर्मेंस इसकी टेस्ट हो जाएगी, लेकिन यही है कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं 3200 मेगाहर्ट्ज़ में हमारी 2 रैम यूज़ हो रही हैं, हमारे जीपीयू की यूसेज आ गई। और इसका फ़ायदा ये भी हुआ है कि हमारी जीपीयू की बैंडविड्थ भी बढ़ गई है, ये भी इसकी बैंडविड्थ डबल हो चुकी है। तो बाकी मैं भी इसका बेंचमार्क और वो सारे टेस्ट करूँगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ यही था कि लैपटॉप में अगर आपको रैम अपग्रेड करनी हो तो आप किस तरह से करेंगे, और वीडियो एडिटिंग और गेमिंग वगैरह में अगर आप एक सिंगल रैम डालते हैं और एक डुअल चैनल आप रैम को यूज़ करते हैं तो आपको ना एटलीस्ट 30 से 40% परफॉर्मेंस का बूस्ट मिलेगा। तो बाकी CPU इसका बहुत पावरफुल था, सिर्फ रैम अपग्रेड करना जो था वो एक ज़रूरी था। और अब इसकी जो परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी हद तक इनहेंस हो जाएगी वीडियो एडिटिंग वगैरह में भी। तो बाकी यही है कि अगर आप चाहते हैं कि इसमें कोई गेमिंग वगैरह का टेस्ट वगैरह किया जाए या कुछ ऐसे, तो आप प्लीज़ मुझे बताना। तो बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।